हाय गाइस, मैं आपको आज ये चिड़ियों का दाना रखने वाला जो है एक आइटम तैयार कर रहे हैं हम, ये इसके बारे में बताती हूँ। ये पीपा लेके हमने साइडों से काट लिया है और इसको फिर यहाँ से भी फोल्ड किया है। यहाँ से देखो कभी पहना ना रह जाए, किसी जानवर को कोई जो है घायल ना हो जाए। इसको यहाँ से भी फोल्ड किया है, देखो कहीं से हाथ से नहीं चुभ रहा है मुझे। देखो ये यहाँ से भी फोल्ड किया है, यहाँ से भी किया है, चारों तरफ से कटवा के। और देखो ये सब जगह से बिल्कुल सेफ है, कहीं से हाथ कटने का, कोई भी किसी जानवर को चोट लगने का कोई भी इसमें अब डर नहीं है। और इसको हम पेड़ पर यहाँ से जो है रस्सी से बांध देंगे और इसके बाद जो है ये कभी ऐसे ना हो जाए, इसको हम धागे से नीचे से पहले बांध देंगे। देखिए